तो अभी आप लोगों ने देखा ही होगा हम लोग का जो कन्वेयर का ड्राइव है वहाँ से किस टाइप का साउंड आ रहा है। एक कन्वेयर हमारा अभी पहले बार चला है, फर्स्ट हम लोगों ने इसका ट्रायल रन लिया था अभी, क्योंकि हमारा तुरंत ही कन्वेयर हमारा बन के रेडी हुआ था। तो हम लोग को आगे कमीशनिंग स्टेज में जाना है, तो उसके लिए हम लोग इसका ट्रायल ले रहे थे, है ना। तो हम लोगों ने जब चलाया तो इस टाइप से जो है ड्राइव से बहुत ज़्यादा कुछ स्लिप कर रहा है, जैसे साउंड आने लग गया। कहाँ से? इसको कपलिंग एरिया से। तो उसी को भी हम लोग देखेंगे और समझेंगे, जानेंगे को वो साउंड क्यों आ रहा था और बाद में हम लोगों ने क्या किया, जिसके बाद जो है हम लोग को साउंड चला गया और हमारा जो है कन्वेयर स्मूथली चलने लग गया। इस टाइप का प्रॉब्लम हम लोगों ने कभी फेस नहीं किया था। इस टाइप का प्रॉब्लम हम लोगों ने यहाँ पे फर्स्ट टाइम देखा था। तो उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, ये जो इंस्पेक्शन डोर है, फिलहाल ये इंस्पेक्शन डोर को खोल करके जो हम लोग का डाउट था, इंस्पेक्शन डोर खोल करके हम लोगों ने अंदर का जो हमारा फ्लूइड है, फ्लूइड का जो हमारा आउटर केसिंग का जितने ही बोल्ट है, हम लोगों ने बोल्ट का टाइटनेस चेक किया। तो हम लोग को टाइटनेस जो है यहाँ पे सब बराबर मिल गया। हम लोगों ने फ्यूजल प्लग चेक किया, फ्यूजल प्लग भी हमारा सही कंडीशन में था। अंदर में मतलब हम लोग को कुछ भी यहाँ पे नहीं मिला। टोटल हम लोग का कपलिंग का बोल्ट टाइट था अच्छे से प्रॉपर। ये यहाँ भी कोई दिक्कत यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिला। तो फिर उसके बाद हम लोगों ने इसका ट्यूब को खोला, जो हमारा स्कोप का ट्यूब होता है उसको हम लोगों ने खोला, क्योंकि हम लोग को डाउट था कि हो सकता है कि अच्छे से ऑयल का फ्लो नहीं जा रहा होगा, जितना प्रेशर में इसको चाहिए, जितना क्वांटिटी में स्कोप को चाहिए, तब भी इस टाइप का स्लीपेज हो सकता है, ऐसा डाउट था। ऐसा इस टाइप का प्रॉब्लम तो हम लोगों ने फर्स्ट टाइम फेस किया था, लेकिन ऐसा डाउट था करके हम लोगों ने स्कूप को टिप को खोला है। जो हम लोग का साउंड है ये कब आ रहा था, जब हमारा कन्वेयर के साथ हम लोगों ने कपल किया तब। उससे पहले मोटर टू स्कूप, स्कूप टू गियर बॉक्स का हम लोगों ने ट्रायल लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं था, एकदम स्मूथली हमारा सिस्टम चल रहा था। जैसे ही हम लोगों ने कन्वेयर के साथ कपल किया, ये प्रॉब्लम हमारा आने लग गया। तो देखिए ये हम लोग का ट्यूब में बोथ डायरेक्शन का हमारा ट्यूब था, देखिए फ्लैप लगा हुआ है दोनों साइड से, फ्लैप टाइप का गेट दिया हुआ है। तो इसमें हम लोग का क्या है, ये तो आपका कोई भी साइड में आपका रहेगा, ये हम लोग का जो ट्यूब है वो तब तब भी जो है हम लोग का स्कूप काम करने वाला है। लेकिन हम लोग को ये डाउट है कि हो सकता है इसका फ्लैप फंस रहा होगा करके हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, इसका पोजीशन को चेंज करके देख रहे हैं। उसके बाद चला करके देखेंगे कि रिजल्ट क्या आता है। तो अभी हम लोगों ने पोजीशन चेंज कर दिया है और उसके बाद में अभी हम लोग मोटर टू स्कूप, स्कूप टू गियर बॉक्स का ट्रायल ले रहे हैं। अभी हम लोग कन्वेयर के साथ कपल नहीं किए हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे हम लोग जो है मोटर टू स्कूप, स्कूप टू मोटर डिकपल कंडीशन में चला रहे हैं। तो बड़ा ही स्मूथली चल रहा है, कोई साउंड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। स्कूप को भी हम लोगों ने फुल आउट कर दिया है। और जो उस दिन हम लोगों ने चलाया था इससे पहले, जिसमें आप लोगों को बताया था कि बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था बोल के हमारा बेल्ट में, वो साउंड के साथ साथ एक चीज़ और था बेल्ट में। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, बेल्ट हमारा जर्क ले रहा था। सडनली स्पीड बढ़ रहा था, फिर स्लो हो जा रहा था, फिर बढ़ रहा था, फिर स्लो हो जा रहा था। ऐसा लग रहा था कि हमारा स्कूप ताकत लगाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर ताकत लगा रहा है, फिर छोड़ रहा है, फिर लगा रहा है, फिर छोड़ रहा है। ऐसा कंडीशन था जब अगले बार हम लोग चलाए थे, जिस टाइम इसमें साउंड आ रहा था, है ना। ये वीडियो जो है मैं पीछे आप लोग को दिखा नहीं पाया था, इसलिए यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ कि इस टाइप से जर्क ले रहा था। देखिए आइडलर का मूवमेंट देखिए आप लोग, सडनली स्लो हो जा रहा है, फिर स्पीड बढ़ जा रहा है, फिर स्लो हो जा रहा है ना। तो इस टाइप का प्रॉब्लम तो हम लोगों ने कहीं फेस नहीं किया था, इसलिए जो है अभी नो लोड में हम लोगों ने चलाया। तो उस कंडीशन में भी जो है हमारा जो स्कूप है वो लोड नहीं ले रहा था, बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। क्योंकि हम लोगों ने देखा है स्लो स्पीड में भी हमारा स्कूप चलता है। अब एकदम जो है स्लो आरपीएम में भी इसको आप चला सकते हैं, लेकिन अभी वो सिचुएशन नहीं था। सडनली स्पीड बढ़ रहा था, सडनली कम हो रहा था, है ना। तो वही चीज़ का टेंशन हो गया था कि नया हमारा स्कूप है। स्कूप तो हमारा नया नहीं, काफ़ी पुराना है, लेकिन हमारा सिस्टम आज नया चल रहा है, मतलब हमारे लिए नया ही है। तो चलिए प्रोसेस को देखते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या किया। पहले तो हम लोगों ने डिकपल कंडीशन में
हमारा स्कूप को आउट करके स्कूप को हम लोगों ने आधा घंटे तक चलाया कंटिन्यू। हम लोगों ने देखा कि हमारा साउंड जो है डिकपल कंडीशन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पहले ऑलरेडी चेक कर चुके थे, लेकिन दोबारा फिर चेक किए। उसके बाद में स्कूप टू गियर बॉक्स हम लोगों ने फुल आरपीएम में चेक किया, तो इसमें भी हमारा सब नॉर्मल था, कोई साउंड नहीं था। हम लोगों ने यहाँ पे टेकोमीटर से स्पीड भी चेक किया कि हमारा स्पीड क्या आ रहा है। हमारा गियर बॉक्स का आउटपुट का हम लोग का जो मोटर है, मोटर का हम लोगों ने देखा, इनपुट देखा, मोटर का आउटपुट देखा और हमारे स्कूप का आउटपुट देखा, है ना। मतलब मोटर स्कूप का इनपुट और आउटपुट बोल सकते हैं, दोनों देखा। दोनों जगह हम लोग को बराबर मिला। 1-2 आरपीएम का आगे पीछे था, बाकी बराबर ही था। तो यहाँ पे भी हम लोग का सब कुछ क्लियर हो गया कि हमारा जो है आरपीएम बराबर मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये है कि अभी हमारा गियर बॉक्स टू फुल्ली कपल नहीं हुआ है, कन्वेयर के साथ कनेक्ट नहीं हुआ है। ये हम लोग का बचा था, लेकिन अगले बार हम लोगों ने किया था तो लोड नहीं लिया था, प्रॉब्लम हुआ था। तो इस सिचुएशन में हम लोगों ने, जैसे कि आप लोग को मैं दिखाया हूँ वीडियो में, ट्यूब का पोजीशन हम लोगों ने जस्ट चेंज किया है कि हम लोग को थोड़ा सा डाउट था कि उसका जो गेट है, जो फ्लैप है, बोथ डायरेक्शन का हमारा स्कूप है, तो उसका जो फ्लैप है वो थोड़ा फंस रहा था। तो हम लोग को डाउट था यही तो नहीं फंस जा रहा है, फ्लो को जाने साइल का रोक तो नहीं रहा है। तो उसके लिए हम लोगों ने डायरेक्शन चेंज किया था। उसके बाद देखिए अभी जस्ट हम लोगों ने जो है यहाँ पे फिर से पुल्ली के साथ कपल करके कन्वेयर को यहाँ पे हम लोगों ने चालू किया हुआ है। तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो है फिलहाल जो है हम लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। कोई साउंड भी नहीं है और कोई हमारा बेल्ट में जर्क भी नहीं है। मतलब कहीं ना कहीं इसका रिलेशन जो है हमारा स्कूप का ट्यूब के साथ था। हम लोगों ने जो है इसका पोजीशन को ट्यूब का चेंज किया, उसी से हम लोग का प्रॉब्लम जो है यहाँ पे सॉल्व हुआ है। जो हम लोग का डाउट था कि हमारा ट्यूब का जो फ्लैप है वो फंस तो नहीं रहा है, तो कहीं ना कहीं वो फंस ही रहा था। ऑयल का फ्लो जो है फ्लो प्रॉपर स्कूप में नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा था। तो आगे आपका प्लान में इस टाइप का कभी भी प्रॉब्लम आएगा तो आप भी इसी टाइप से जो है प्रॉब्लम को रेक्टिफाई कर पाएंगे। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिला होगा। आगे आप लोगों से फिर मिलेंगे एक नया वीडियो और एक नया जानकारी के साथ। धन्यवाद।